हाय नमस्ते, कैसे हो आप सब? मैं ठीक हूँ एंड आशा करती हूँ आप सब ठीक होंगे। सो आज सुबह-सुबह मैंने क्या-क्या बनाया अपने बच्चों के लिए? सो आज सुबह मैंने बनाई भिंडी की तरकारी, उसके साथ बॉयल अंडा, गरम-गरम रोटी एंड गरम-गरम चाय। फिर लंच में मैंने बनाई चिकन नूडल्स, नाशविल चिकन टेंडर्स, फ्राई मिक्स एंड डिपिंग सॉस अपने स्टाइल में। फिर डिनर के लिए मैंने बनाई शेल चिकन पास्ता। सो अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। टिल देन टेक केयर, बाय, लव यू ऑल।